अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, मैं इस वक्त फैसलाबाद रिएक्ट सिटी में उस्मान भाई के साथ मौजूद हूँ और आज की इस वीडियो में हम एक बिल्ड करने वाले हैं जो कि Ryzen 9 5950X के साथ है। आपको बताते हैं इस पूरी बिल्ड की क्या प्राइस है, इसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स यूज़ हुए हैं, इसके अंदर कितनी हार्ड है, कितनी रैम है, कौन सा प्रोसेसर लगा है और इसकी मुकम्मल प्राइस क्या बनती है। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को आपके एंड तक लाजमी देखना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि ऐसी मजीद मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ सबसे पहले आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम उस्मान भाई। वालेकुम सलाम जी अहमद भाई, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र सर, आप सुनाएं। जी दुआएं अल्लाह का करम। अच्छा सर, आज आप कौन सी पीसी बिल्ड करने वाले हैं आप? अहमद भैया, आज हम 4 लाख के बजट में एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जिसका बजट मैंने आपको बताया कि 4 लाख है और इसमें जो कंपोनेंट यूज़ हुए हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा। ये अब तक का हमारे पास सबसे हाई एंड गेमिंग पीसी बिल्ड का जो ऑर्डर है वो हम आज जो है वो बनाने जा रहे हैं। तो इसकी जो डिटेल डिस्क्रिप्शन में भी हमने दे दी है और आपको वैसे भी बता देते हैं कि इसमें जो हमने जो प्रोसेसर लगाया है वो AMD Ryzen 9 5950X यानी कि 5950X जो है वो Ryzen का प्रोसेसर लगाया है। इसकी जो है वो 16 कोर और 32 थ्रेड प्रोसेसर है और इसकी जो कह लें कि परफॉर्मेंस है, अगर आपकी इसकी परफॉर्मेंस कंपेयर करें तो ये इंटेल की 12 जनरेशन से ज़्यादा अच्छी इसकी परफॉर्मेंस है। फिर इसी तरह इसके बाद हमने इसमें जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो MSI का MPG X570 गेमिंग प्लस जो है मदरबोर्ड इसके साथ यूज़ किया है X570 को Ryzen 9 प्रोसेसर के साथ। तो इसी तरह इसमें जो हमने हार्ड ड्राइव यूज़ की है वो 256 GB की SSD यूज़ की है। इसके साथ हमने 2 TB की HDD इसके साथ यूज़ की है। इसी तरह रैम्स की तरफ आते हैं तो रैम इसमें हमने A-डाटा की रैम यूज़ की है, 16 GB के 4 मॉड्यूल यूज़ किए हैं हमने। टोटल इसमें 64 GB हमने रैम यूज़ की है और इसके साथ जो हमने पावर सप्लाई यूज़ की है वो रेड ड्रैगन की जो है वो 600 वाट की न्यू 80+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई इसके साथ यूज़ की है। इसी तरह इसमें जो हमने एक और चीज़ ऐड की है, इसमें हमने अहमद भाई एक केस यूज़ किया है XPG का। हमने केस गेमिंग केस यूज़ किया है फुल ATX। इसमें ऑप्शन जो है वो 6 फ़ैन जो है वो लग सकते हैं। टोटल इसमें आप 6 फ़ैन लगा सकते हैं। इसी तरह इस पर जो है फुल ATX मदरबोर्ड भी आप इसके अंदर जो है वो ऐड कर सकते हैं। SSD कितने GB की है? SSD अहमद भाई 256 GB की SSD हम इसके साथ यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह इसमें जो फिर हम लिक्विड कूलर यूज़ कर रहे हैं, इसमें 3 फ़ैन वाला लिक्विड कूलर भी इसके साथ यूज़ कर रहे हैं। इसका जो बजट है वो 4 लाख तकरीबन 20,000 के करीब बनेगा, लेकिन ये विदाउट कूलर जो इसका 4 लाख जो है वो बजट बन रहा है क्योंकि इस बिल्ड में जो है वो उनकी डिमांड है जी कि हमें कूलर नहीं चाहिए, कूलर उन्हें छोटा सिंगल फ़ैन वाला चाहिए। लेकिन हम आपको जो ऑप्शनल कूलर भी इसके साथ बता रहे हैं, ये कूलर अगर आप लगाएंगे तो ये 4,20,000 में आपकी बिल्ड बनेगी। तो अब आगे इनके कंपोनेंट की प्राइस के बारे में आपको अपडेट करेंगे। तो इनकी प्राइस के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे AMD Ryzen 9 5950X प्रोसेसर की। तो ये बिल्कुल बॉक्स पैक में आपको जो है वो प्रोसेसर मिलेगा विद 1 ईयर वारंटी और 3 ईयर इंटरनेशनल वारंटी के साथ। इसकी जो मार्केट प्राइस है वो 1,50,000 है, लेकिन हम जो है वो इस चैनल के थ्रू इसको जो है वो 1,45,000 में यूज़ कर रहे हैं विद 1 ईयर लोकल वारंटी एंड 3 ईयर इंटरनेशनल वारंटी के साथ। इसी तरह इसमें जो हम मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं MSI का MPG X570 गेमिंग प्लस मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड की मार्केट प्राइस 30,000 प्लस है, लेकिन हम जो है इस चैनल के थ्रू इसको जो है 25,000 में यूज़ कर रहे हैं। प्रोसेसर और मदरबोर्ड में हमने आपको जो है वो 10,000 रुपये का डिस्काउंट ऑलरेडी दे दिया हुआ है। इसी तरह इसमें जो है मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गया हूँ, जो इसमें हम जो ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं वो RTX 3060 Ti ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं। इसकी करंट मार्केट प्राइस भी बताता हूँ आपको और ये आपको कितने का मिल सकता है वो भी बताता हूँ। नेक्स्ट हम हार्ड ड्राइव की तरफ चलते हैं। तो इसमें जो हम हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं वो 256 GB की SSD यूज़ कर रहे हैं क्योंकि 4 लाख के बजट में हमने मैनेज करना था इसको। उसमें जो जो चीज़ें लग रही हैं उस हिसाब से हमने इसको मैनेज किया। बाकी आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से चीज़ें इसमें ज़्यादा या कम कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है क्योंकि जो कस्टमर की डिमांड आती है हम उस हिसाब से इस बिल्ड को बनाते हैं। ये 256 GB जो SSD इसमें लगा रहे हैं 5500 की हम लगा रहे हैं
एक्सटार की। तो इसकी जो है वो 3 ईयर वारंटी हम लोकल भी देते हैं, 3 साल की आपको लोकल वारंटी भी इसकी मिलेगी। इस तरह इसमें जो हम हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं वो सीगेट की 2 TB हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं, 7200 RPM वाली 100% हेल्थ के साथ। इसकी जो मार्केट प्राइस है वो 6000 है, लेकिन हम 5500 में इसके साथ यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह अब हम सप्लाई की तरफ चलते हैं। तो जो रेड ड्रैगन की पावर सप्लाई हम इसके साथ यूज़ कर रहे हैं वो 600 वाट की पावर सप्लाई है 80+ में। इसकी जो मार्केट प्राइस है अहमद भाई वो तकरीबन 7500 से आ रही है, लेकिन हम 7000 में इस बिल्ड के साथ इसको यूज़ कर रहे हैं। अब आते हैं हम रैम्स की तरफ। जो रैम्स इसमें हम यूज़ कर रहे हैं वो 16 GB के 4 मॉड्यूल यूज़ कर रहे हैं। तो एक मॉड्यूल की जो मार्केट प्राइस है वो 12500 है। 12500 के हिसाब से हम इसको यूज़ कर रहे हैं। टोटल ये तकरीबन आपकी जो रैम्स हैं वो 50000 की रैम्स ही बनती हैं, 64 GB। 5000 की रैम्स 50,000 की 50,000 की ये रैम्स बनती हैं अहमद भाई। 12,500 की एक रैम है और 64 GB रैम जो है वो आपकी जो है तकरीबन 50,000 की रैम्स ये बनेगी। ठीक हो गया। फिर अब हम आते हैं जी केस की तरफ। इसमें जो XPG का हम गेमिंग केस यूज़ कर रहे हैं, जिसमें मैंने आपको बताया कि फुल ATX मदरबोर्ड भी लगा सकते हैं और ये आप इस पर 3 फ़ैन वाला लिक्विड कूलर भी लगा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। इसमें जो है साइड जो इसका है वो टेम्पर्ड ग्लास है, ऊपर भी इसके जो है वो डस्ट के लिए जो है वो लगा हुआ है जी, शील्ड लगी हुई है डस्ट के लिए, वो डस्ट प्रूफ भी है। इसकी जो मार्केट प्राइस 17,000 रुपये, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ इसको 15,000 रुपये में यूज़ कर रहे हैं XPG के इस फुल ATX जो है वो केस को। इस तरह लास्ट पे हम आते हैं जी ग्राफिक कार्ड की तरफ। जो मेन पार्ट इसका हम यूज़ करने जा रहे हैं प्रोसेसर के बाद सबसे महंगा जो है वो हमारे पास इसमें जो बिल्ड में यूज़ हो रहा है वो ग्राफिक कार्ड ही है। इसमें हम RTX 3060 Ti 8 GB ग्राफिक कार्ड यूज़ करने जा रहे हैं, बिल्कुल न्यू में बॉक्स पैक में, 3 ईयर इंटरनेशनल वारंटी और 1 ईयर लोकल वारंटी के साथ। इसकी जो मार्केट प्राइस है अहमद भाई वो इस वक्त चाह रही है 1,70,000 के करीब, लेकिन हम इस बिल्ड के साथ 1,50,000 रुपये में ये लगा के दे रहे हैं। अगर इन सारी जो डिस्काउंट हमने दी अगर इनको कैलकुलेट करके एग्जैक्ट इनकी जो मार्केट प्राइस लगाई जाए तो ये तकरीबन 4.5 लाख की बिल्ड बनती है। अगर हम इसमें लिक्विड कूलर ऐड करें तो ये 4,20,000 की बनती है। अगर लिक्विड कूलर नहीं ऐड करते तो उसके बगैर बनाते तो ये 4 लाख पूरे में ये आपकी बिल्ड रेडी हो सकती है। अच्छा उस्मान भाई, जिस भाई ने ये बिल्ड करवाया किस पर्पज़ के लिए करवाया बेसिकली, उन्होंने इतना हैवी पीसी? अहमद भाई उन्होंने कोई अपने डेवलपिंग के सॉफ्टवेयर यूज़ करने हैं, कोई एमुलेटर यूज़ करने हैं। पूरी डिटेल तो नहीं उन्होंने बताई, लेकिन उन्होंने कहा जी कि मुझे एमुलेटर चलाने हैं, इसमें LD प्लेयर वगैरह है, या जैसे हमारे वो नॉक्स प्लेयर वगैरह आते हैं, इस तरह के उन्होंने कोई जो है वो चलाने हैं। इस पर कोई अपना कह रहे कि हमारा कोई काम है इस तरह का, उन्होंने वो काम इस पर रन करना है। तो उसके लिए जो उनकी रिक्वायरमेंट थी तो ये प्रोसेसर उनकी जो और ये ग्राफिक कार्ड उनकी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा था जी। ठीक है सर जी, इनकी वारंटी वगैरह आपने क्या दी भाई को? इन सारे पार्ट्स की हमने 1 ईयर वारंटी दी है पूरी, जो लोकल वारंटी है। बाकी जो इंटरनेशनल वारंटी है इसके कार्ड्स भी इसके अंदर हैं, जो है ग्राफिक कार्ड का कार्ड भी इंटरनेशनल वारंटी का इसके अंदर है। बाकी जो है वो 3 ईयर इंटरनेशनल वारंटी है कुछ पार्ट्स की, और कुछ की लोकल 1 ईयर वारंटी है। ओवरऑल हमने इनको 1 ईयर वारंटी दी है सारे पार्ट्स की। अगर ऐसी बिल्ड हमारे किसी भाई को चाहिए पूरे पाकिस्तान में तो क्या तरीकाकार किस तरह मंगवा सकते हैं वो? मतलब भाई इसमें जो है पूरे पाकिस्तान में हम डिलीवरी करते हैं। अगर आपको ये बिल्ड चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे स्क्रीन पे हमारा नंबर आ रहा है और डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट आ रही है dailypriceidea.com, आप उस पर जाके भी ऑर्डर कर सकते हैं और ये आपको बिल्ड आपके डोर स्टेप पे मिल जाएगी जी। ठीक है सर जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू अहमद भाई। जी फ्रेंड्स, उस्मान भाई ने आपको इस पूरी बिल्ड की प्राइस बताई, स्पेसिफिकेशन बताई। अगर आपको ये प्राइस अच्छी लगती है और आप इनसे बाय करना चाहते हैं तो मैं इनका व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगर पूरे पाकिस्तान में आपको डिलीवरी चाहिए तो कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है, यानी कि बिल्कुल आपको फ्री में भाई डिलीवरी देंगे पूरे पाकिस्तान के किसी भी कोने में। आपने सिर्फ भाई को ऑर्डर करना है, उसके बाद भाई आपको पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी आप रहते हैं तो आपको इसकी डिलीवरी मिल सकती है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसी मज़ीद मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल डेली प्राइस आइडिया को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।